सर से जो सर की वो धीरे धीरे बताओ बेटा, रावण को किसने मारा था? मैंने नहीं मारा था सर, मैं तो पानी पीने गया था, ये मारा होगा। म्यूजिक। तूने मेरे बंदे को आई लव यू कैसे बोल दिया? सिगरेट पिएगा? पार्टी बदल लिया साला। ऐसी कौन सी बैंक है जिसमें से तुम पैसा नहीं निकाल सकते? जिस बैंक में तुम्हारा अकाउंट ना हो। एक दो ने मारा था क्या? हाँ भाई। फिर से आ गए क्या? तू हाथ छोड़, उसके बाद मैं देख लूंगा इसकी बहन की। आज इनका खेल ही खत्म करते हैं। तू बहुत सही दोस्त है मेरे भाई। अरे तेरे जैसे दोस्त हो ना तो दुश्मन। चल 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 चल। अरे अनुराग भाई, अपने चाबी दे दे यार, जो बोलेगा मैं कर दूंगा, फटाफट दे दे यार। सब कुछ दे दूंगा, बस मेरे दिल की तमन्ना अरे तू जो बोलेगा मैं कर दूंगा यार, इमरजेंसी है, थोड़ा जल्दी दे यार प्लीज। पापा वो सड़ी